आपका स्वागत है हमारी वीडियो में। और देख सकते हैं कि मैं ऐसा दिख रहा हूँ कुछ अभी हेलमेट वेलमेट लगा के। और अभी हम लोग खड़े हैं यहाँ पे 10:90 से थोड़ा सा पहले खड़े हैं। वो दोस्त आ रहा पानी पीने गया है, वो देख सकते हैं। वो उसकी खड़ी है साइकिल हेलमेट के साथ, पूरा एकदम मोटर ब्लॉक सेटअप। हमारे में इसमें लगा नहीं है, बाकी वीडियो आएगी भी। और चलते हैं आगे साइड चौराहे की तरफ। गिर गई, इली गिर गई। वो तो अपना कुछ करेगा नहीं। चेक करो। बिली मारो, बिली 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 भैया, अब क्या कान में ला के चिल्ला है? ये चल बड़ी लंबी उठ गई भाई। ये रही इनकी। हाँ, नया पैड है ना, अभी देखने दो। बहुत व्यू आ रहा सुबह सुबह का। और चनेश्वर बाग के 6 नंबर गेट के पास अभी हम चल रहे हैं। बाकी देखते हैं आगे चलते सुपर बाइक आई कि नहीं आई है अभी। और ये चेक करो, मुझे कैसा लग रहा बताओ कमेंट में। हेलमेट पहना हो पूरा एकदम परफेक्ट। और ये मोटो ब्लॉग का कभी का चल रहा है ब्लॉग। आगे देखते हैं अगर सुपर बाइक आई हुई हो आपको एक चीज़ दिखाते हैं। आगे चल के दिखाते हैं। ये देखो भाई, गोल्डन का क्या लग रहा है। ले लो। अबे तुम पहले नहीं ले पाए। चलते हैं आगे। बाकी चेक करते हैं कि बाइकें आई हैं कि नहीं आई हैं, सुपर बाइक दिखेंगी कि नहीं दिखेंगी। आगे चलते हैं और पता करते हैं। बाकी अभी तो कोई एक भी दिखी तो नहीं है हमें। और ये देखो, बस इसको देखते रहो, देखते हैं कहाँ तक लेके जाता है। तो ये गिरा, इतनी लंबी भी ली। आपको ये पेड़ थोड़े से हट जाए तो दिखाएं। क्या हुआ? हाँ टकलू, हो टिल्लू। हाँ टिल्लू देख ले इधर। सारे रिएक्शन आज मैं ही चेक करो। कैप्चर तुम लोग कुछ मत करना। देखो कितना हो रहा है यहाँ पे। वैसे पेड़ रोक दे रहा है। और ये चेक करो क्या दिखेगा। सूरज देवता का ये देखिए आगमन हो चुका है। और चलें और चलते आगे साइड, देखते हैं कि आगे बाइक आई है कि नहीं आई अभी। आपको यही दिखाना था, कितना प्यारा लग रहा है। आगे से दिखाते हैं। चेक करो बाइक। ओ अपनी साइकिल हटा ले। अब लग रही है थोड़ा बहुत। ये लेनी है गाइस, ये है भाई भाई, यही है मैं सबसे ज्यादा इस पे पावर।